Assalamualaikum, welcome back to a brand new vlog. मैं के vlog तो आप सब कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और आज है शब-ए बारात जैसे बोलते पंजाब में, और इंग्लैंड में है बॉनफायर नाइट। और बॉनफायर नाइट में होता है क्या? ये होता है कि इतने सारे फायर छुड़ाएंगे तो लाइक पूरी रात लाइक ठा ठा की आवाज़ आएगी। लेकिन हमने आज आग भी लगानी है तो फायर हमारे पास है ही नहीं, तो देखते हैं क्या आगे करते हैं। लेकिन क्या पता फायर आ जाए, देखते हैं फायर नहीं हमारे साथ क्या करे। ऊपर से कोई आवाज़ आ रही है, ये सब कहाँ से आ गए? ओह माय गॉड, आज ये फायर कहाँ से आ गए? ओह माय गॉड, इतने बड़े। दिखाते हैं आपको क्या क्या है। ये क्या है? ये है वो हॉक, देखो कितने लंबे हैं। ये बिग बूम वाले, ये एंड पर करेंगे। और क्या है? ओह स्कॉर्पियंस, ये अच्छे लगते हैं। स्कॉर्पियन भी है हमारे साथ, अच्छे लगते हैं। और क्या है? और क्या है? वो इनके 3 पैकेट आएंगे, 1 2 3। इनके आगे 3 पैकेट, ये दिखाएंगे आपको कैसे बूम होते हैं। वो 2 डब्बे भी मिले हैं, वो चेक करो। 2 सिलेक्शन बॉक्सेस, ये भी अच्छे लगते हैं। ये बायोलॉजी पढ़ना है क्या क्या होता है इसमें। क्या है? वो ये स्क्रीमर्स होते हैं जो लाइक स्क्रीन करके ऊपर जाते हैं। ये स्टार्टिंग इसके साथ करते हैं, बैड बॉयज। और क्या है? और ये बच्चों वाली चीज़ आ गई, स्प्रिंकलर और स्प्रिंकलर स्पार्कलर्स आ गए हैं। लेकिन ये सबसे बेस्ट ये मुझे लग रहा है, वो देखो कितने लाइट बड़े हैं, नज़र आता नहीं आ रहा मैं। किने लाई Come on, first one.
in that 1/4, man. जी गाइस, सब हो गए, सिर्फ ये रह गया, अब ये ट्राई करते हैं। जी हाँ गाइस, बम फाइनाइट हो गया है एंड, लेकिन हमारे लिए एंड हुआ है, जो बाहर है उनके लिए अभी शुरू हुआ है। 1-2 बजे आपको आवाज़ आएगी, अभी आवाज़ आ रही है, तो टाइम क्या हो गया? 11 ओ क्लॉक। ये नॉर्मल है, फिर 1 हो जाएंगे, फिर 2 हो जाएंगे, फिर 3 बजे तक भी 5 हो गए। ये होगा, ये है इंग्लैंड आपके लिए। एनीवे, एक 5 रंग हो गया था, किसी ने आग में फेंक दिया 5 और वो सब के पैर में आके गिरा, तो उठाया, लेकिन सब बच के अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो हमको भी बहुत मज़ा आया है, आपको भी मज़ा आया तो कमेंट में बताएं। टू बी ऑनेस्ट, ये पहला साल था जो मैं 5 इतने लेके आया हूँ। आगे ले आते, लेकिन लाइक स्मॉल बॉक्स से लेके आते थे, जो लाइक सिर्फ जो आपको नहीं फाउंटेन नज़र आए, वो लाइक वो पहले ले आते थे, लेकिन आलडी लीडर से लेके आते थे। लेकिन अब मैं बड़ा हो चुका हूँ, मुझे मिल गया है 5 शॉप, और मैं और मेरे बहन जाते हैं वहाँ पर, और 5 ढेर सारे लेके आते हैं सस्ते प्राइस में। लेकिन इतने लाइक हमारा टोटल लग गया था 80 पाउंड लगे थे, लेकिन हम फिर गए थे और 20 पाउंड के फिर लेके आए, हमारा टोटल हो गया था 100 पाउंड। और जो आपने एंड पर देखा रॉकेट, वो अकेले 40 पाउंड के आए थे। सबसे फेवरेट रॉकेट था वो एंड वाला, क्योंकि इतना मज़े का था, लाइक वो ढेर ऊपर जा सकता था, और बड़ी लाइक उसकी लाइक क्या बोलते हैं, उसकी स्पेस लाइक बड़ी बड़ी होती है। एनीवे, बहुत ही मज़ा आया लास्ट रॉकेट के साथ। शुक्र करो आखिर में चला दिया था। वो स्कॉर्पियन अच्छे थे, लेकिन सबसे बेस्ट वो हॉक थे। स्कॉर्पियन जाते थे ऊपर, लाउड, वो लाउड है लेकिन इतने लाउड नहीं, और उनका लाइक जो ऊपर ब्लास्ट होता है स्पेस भी थोड़ा था, लेकिन वो भी बहुत मज़े के थे। और जो स्क्रीमर्स थे वो तो मजाक ही थे, आवाज़ ज़्यादा बनाना था, लेकिन पटाखा थोड़ा। टाइम अभी 11:30 हुए हैं, तो सुन लो बाहर। सिलेक्शन बॉक्सेस वैसे ले आया था, लेकिन मेरा दिल नहीं था कि सिलेक्शन बॉक्स लेके आते, मेरा ज़्यादा दिल था रॉकेट्स ज़्यादा लेके आते, लेकिन लाइक हमारे बच्चे भी इधर आते हैं, तो हम उनके लिए सिर्फ लाइक छोटी छोटी फाउंटेन लेके आए थे। उनको भी बहुत मज़ा आया था, और स्पार्कल्स भी लेके आया था। वो थोड़े ज़्यादा पैक ले आए थे, तो मैंने सोचा एंड पर कि लाइक सब साथ करके ऐसे ऐसे मज़ा कर। हमारे लिए तो पटाखे थे, लेकिन हमारी फैमिली के लिए गंद साड़ने का दिन था। उन्होंने पहले ही आग लगा दिया था। मैंने बोला था कि 8-9 बजे तक वेट करो, लेकिन करते हैं नहीं, अभी लगाते हैं। मैंने बोला लगाओ, फिर तो मुझे थोड़ा गुस्सा चढ़ गया था, मैं अंदर बैठ गया था। फिर मैंने सोचा है छोड़ो, बम फायर नाइट है, चलते हैं बाहर। फिर 7-8 बजे लाइक शुरू हो गए 5 आग भी थोड़ी लाइक आहिस्ता हो गया था। एंड बहुत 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 ही मज़ा आया इस साल। लेकिन लास्ट ईयर जो बंदे लाइक हमारे 2-3 इधर कज़न ही है, वो इतने सारे 5 लेके आते हैं, और फुल लाइक हमारी गली पैक्ड होती है, जगह नहीं होती कॉलोनी के लिए। और वो इस साल पाकिस्तान है, तो इसका मतलब है कि इतने 5 नहीं इस साल हुए, लेकिन हुए हैं, लेकिन इतने नहीं जितने पिछले साल हुए थे। अभी बाहर से आवाज़ आ रही है, और मेरा तो बस हो गई है, तो मेरा दिल में बात में बोलूँ, क्योंकि मुझे बहुत ही लाइक फायर की स्मेल आ रही है, और मैंने शावर लेना है, क्योंकि कॉलेज भी आने है। और कॉलेज इस साल थोड़ा मुश्किल, कॉलेज इस साल नहीं, कॉलेज इस हफ्ते थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि नेक्स्ट वीक मॉक वीक है। अभी 5 हो रहे हैं, मैं क्या बोलूँ आपको, बाद में दिखाऊंगा कि कैसे बार होता है। लेकिन मेरा दिल ये व्लॉग इधर एंड कर दें, क्योंकि मेरा थोड़ा स्केजूल अब बिजी हो गया है। तो जी, आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हुआ है, तो मैंने कोशिश की है कि आपको सब दिखाओ कि इनमें बम फायर नाइट कैसे होता है। जी, आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हुआ है, तो मेक श्योर लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आई विल गिव व्लॉग ऑफिशियली आउट। अल्लाह हाफिज़।